नमस्कार। मैं पांडिचेरी से तिरु आप लोगों से करीब एक हफ्ता के बाद मिल रहा हूँ। आज का सब्जेक्ट ड्राई कफ। ड्राई कफ को कैसा ठीक करना है, ड्राई कफ क्यों ड्राई कफ होता है और उसको घर का कुछ सामान से कैसा ठीक करना है, इसके बारे में आज बात करेंगे। पहले ड्राई कफ क्यों, उसका कास्ट रूट क्या है करके सोचेंगे तो बॉडी हीट, वो भी एब्डोमिनल बॉडी हीट, वो भी लार्ज इंटेस्टाइन का बॉडी हीट। मतलब जो सुबह का टॉयलेटिंग हैबिट किसके पास नहीं है उनको ड्राई कफ होता है। किसके पास कॉन्स्टिपेशन है, मतलब कब्जियत बोलते हैं, उनको ड्राई कफ होता है। सो आपका लार्ज इंटेस्टाइन स्टूल फ्री रहता है तो आपको ड्राई कफ नहीं होगा। उसके लिए क्या करना है, सुबह सल्फर 200 एक डोज, रात का खाने के पहले नक्सवाम 200 एक डोज। ये आपका लार्ज इंटेस्टाइन को क्लीन रखता है। इसका अलावा ब्रायोनिया 200 2 घंटे में एक बार करके दिन में आप लोग 5-5 गोली खाते आइए, ड्राई कफ बहुत दूर हो जाएंगे आपसे। और घर का रेमेडी, होम रेमेडी करके बोलेगा तो हनी आप संभाल कर सकता है। मतलब हल्दी आपका खाने में ज़्यादा, पेपर आपका खाने में थोड़ा सा ज़्यादा, अदरक आपका खाने में थोड़ा सा ज़्यादा, लहसुन आपका खाने में थोड़ा सा ज़्यादा। इसको संभाल करने से आपको जो भी ट्रीटमेंट आप लेंगे उसको सपोर्ट मिल जाएंगे। इसके अलावा खूब पानी पीना है, 2 लीटर 3 लीटर कम से कम पानी पीना है। जो सर्दी का समय खांसी, वो भी ड्राई कफ होने का कारण है, हम लोग का पानी पीने का मात्रा कम होने से। इसलिए बायो कॉम्बिनेशन नंबर 6 खरीद लेना। 4 गोली 1 लीटर पानी में, 2 लीटर पानी में 4-4 गोली मिला के रख के उसको दिन में 2 लीटर पानी पीने से ड्राई कफ दूर हो जाएंगे। इसके अलावा आप लोग का ये रेमेडी बोलेंगे तो ब्रियोनिया, फास्फोरस, रोमैक्स, नक्सवाम, सल्फर, चमोमिला और इपिकॉक, बेलोडोना, अकोनाइट, ये सब खांसी को दूर करने वाला, वो भी ड्राई कफ को दूर करने वाला दवाएं हैं। ये दवाई खाने से पहले हम लोग का डाइट में थोड़ा लिक्विड फूड ज़्यादा लेने से ये ठीक हो जाएंगे। थोड़ा से कब्जियत मतलब वो कॉन्स्टिपेशन ठीक होने से ये ठीक हो जाएंगे। इसलिए फ्रूट्स वगैरह आप लेने से ड्राई कफ जल्दी से जल्दी ठीक हो जाते हैं। इसलिए लार्ज इंटेस्टाइन और ड्राई कफ, जब भी कोई ड्राई कफ करके बोलते हैं तो आपका टारगेट क्या होना चाहिए, लार्ज इंटेस्टाइन होना चाहिए। लार्ज इंटेस्टाइन से हीट, लार्ज इंटेस्टाइन से स्टूल निकल गया तो आप बहुत जल्दी से जल्दी ड्राई कफ से दूर हो जाएंगे। इसलिए हेल्थ कहाँ से शुरू होते, सब बीमारी को कास्ट रूट क्या है, दैट इज़ लार्ज इंटेस्टाइन क्लीनिंग। लार्ज इंटेस्टाइन क्लीन रहने से आपका स्वस्थ ठीक रहेंगे, हेल्थ अच्छे से रहेंगे। ये हैबिट हम लोग के लिए नहीं है और छोटा बच्चों लोग को भी हम लोग को सिखाना चाहिए। लार्ज इंटेस्टाइन क्लीनिंग, दैट इज़ द फर्स्ट ड्यूटी ऑफ द डे। नमस्कार। ये मैसेज आपको पसंद आए तो ये मैसेज आप बहुत लोगों को काम आएंगे करके आप सोचेगा तो इसको शेयर कर देना। आप लोग का फैमिली मेम्बर्स को इसके बारे में एजुकेशन करा देना। मतलब लार्ज इंटेस्टाइन का हीट कितना शरीर का नुकसान पहुंचते हैं करके काफ़ी लोगों को जानकारी होना चाहिए, इसलिए ये मैसेज को शेयर कर देना। नमस्कार।